हजरत अली की गोद में सर था मेरे हुजूर का, और नमाज असर कज़ा हो रही है। अब हुजूर को बेदार करते हैं तो हुजूर की नींद में खलल आता है, और अगर नहीं बेदार करते तो नमाज असर जाती है। अल्लाह अकबर। लेकिन फैसला क्या हुआ? नमाज असर छोड़ूंगा, नमाज इश्क छोड़ूं तो क्यों छोड़ूं।